तो गाइज ये हमारे पास खड़ी है RS200 और RC200। इन दोनों का हम साउंड का कंपैरिजन करने जा रहे हैं, किसका साउंड ज़्यादा बेटर है। एक बार सुन लेते हैं। अमन भाई एक बार स्टार्ट करना, पहले आप ये स्टार्ट करो RS200। ये आप सुन लो, इसका आइडियल साउंड कुछ ऐसा है। रैप करो भाई, रैप करो। बस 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 बस। अब RC200 का साउंड सुन लेते हैं, एक बार ये भी सुना दो। ये इसका कुछ आइडियल साउंड है, एक बार सुन लीजिए। करो भाई, रैप करो। तो भाई ये है दोनों बाइकों का साउंड, कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके बताना। और अगर आपको ये शॉर्ट अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।